बेटा ये कौन सी जगह है? दादी ये मेरा दोस्त का घर है, यहाँ हम कुछ दिन रुक सकते हैं। अच्छा लेकिन दादी वो है कौन और हमसे क्या चाहती है? बेटा वो और कोई नहीं मेरी सगी बहन है। उसे बचपन में जादू सीखने का बहुत शौक था और उसे सीखने के लिए वो एक तांत्रिक के पास जाती थी, पर पता नहीं अचानक से वो कहीं गायब हो गई। लेकिन दादी वो है कहाँ? वो तो मैं नहीं जानती, लेकिन जिस तांत्रिक से वो जादू सीखती थी उसका पता मैं तुम्हें दे सकती हूँ। और फिर मैं और अगस्त्य उस तांत्रिक को ढूंढने निकल पड़े। भाई शायद यही जगह लगती है जो दादी ने बताई थी। देख भाई मुझे थोड़ा जरूरी काम है, मुझे जाना पड़ेगा। क्यों, क्या हो गया? कुछ है काम, तू जा, मैं आता हूँ थोड़ा टाइम में। इसे क्या हो गया?